वेलकम टू शारा फैसल। शारा फैसल चल रहा ब्रिज। छिपा साहब क्या छिपा साहब आजकल बहुत वीडियो बना रहे हैं भाईजान, मोटिवेशनल। क्या करते हैं गेले 120 का काटा। भाई मज़ा नहीं आ रहा था भाई। 25 का तो फिर अपना ही मज़ा है ना। वही काला पुल आने वाला है। वेलकम टू काला पुल। वेलकम टू काला पुल। वेलकम टू CSD। वेलकम टू गोरा कब्रिस्तान। पार हो गया उन्हें। बच्चे भाई नीचे और मंडूना में ऐसा हो सकता है। फुल टनाटन। इसका काटा लग रहा नहीं लग रहा? लगेगा। चल हट। चलो पीछे साला पीछे कर। इधर रश देखिए अभी। इधर लोग ऐसे देखेंगे जैसे हम लोग ना साइंसदान है। ये घुसाओ इधर। राइडर पे घुसना यार। कौन था? एक रिकॉर्डिंग चल रही है। चल रही है भाई। जाएगा तुम्हारा बाप। मामा का रूल्स, कराची के रूल। यहाँ पे रूल्स हैं क्या? मामा के रूल्स। पीछे हो कहाँ में अंदर आ रहा है? ओहो फंस गए। घुसा दो। कराची में कोई रूल्स है? नहीं है। कराची में कोई रूल्स है? नहीं है। इससे बेहतर है घुसा दो। तेरे को थोड़ी सुनानी है। वेलकम टू कौन सा रोड है ये? हाँ वेलकम टू कौन सा रोड है? वेलकम टू पता नहीं कौन सा रोड। वेलकम टू कयूमाबाद नादरा। वेलकम टू कयूमाबाद नादरा। आंटी अस्सलाम वालेकुम आंटी। गुस्से में जा रही है शौहर से लड़ते हुए। अबे ये ट्रक आ रहा है, इसको पीछे करना। अस्सलाम वालेकुम खाला। वेलकम टू। लड़की के पीछे लगाओ। वेलकम टू काला पीला रोड। वेलकम टू पोड्री।
यहाँ पे तो हमेशा ही जाम मिलता है, लेकिन जितना भी जाम हो अल्लाह ने जाए इंशाल्लाह भी निकालते हैं। वालेकुम। वेलकम टू कंफर्म जन्नती। लड़ते हुए जा रहे हैं दोनों भाई। लड़ो लड़ो। क्या तेरे मामू की फट्टा हो फट्टा तो देखने में फट्टा रोकी भाई रोकी उतार रहा इसको। इसने
पूछ कुरंगी 4 नंबर का है। हैं? 4 नंबर। 4 नंबर का उसका भी उठा लीजिए ना। रिकॉर्डिंग चल रही है। हाँ रिकॉर्डिंग। हाँ रिकॉर्डिंग चल रही है। कुरंगी का रोड है 30 रुपये किलो दूध। अबे दूध बेच रहा है, क्या बेच रहा है? 30 रुपये किलो। 30 रुपये किलो दूध। देख ले कोई गड्डी का ही ना हो। ट्रैफिक जाम। 10:30 हो चुके हैं, हमारे को हॉल नहीं पहुँचा अभी तक। हट। तुम्हारे को मैं भी बताता हूँ राइडर मैं पता कहाँ बीच में आ गया, इसको भी बताता हूँ। अच्छा अभी ना अरे इतनी आगे कहाँ जा रहा है? चिन्योट हॉस्पिटल। चिन्योट कहाँ है ये? चिन्योट नहीं, हाँ चिन्योट है ना, चिन्योट है। कहाँ है पूछा? पूछा? हाँ ना 4 नंबर आ गए। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? कैसी हो? कैसी हो? बढ़िया बढ़िया देख रही है। अस्सलामुअलैकुम, बढ़िया फुल टाइम लाइन करा रही है भाई। क्या हो गया बेटा? क्या हो गया? आओ तुम्हारे पास करवाया हूँ। पूरी बेगम बना दे रही। देखो गुजर आ गया ही, गुजर जा रही गुजर। हैदराबाद घूम रहा है क्या? हम आगे ना निकल जाए। अगर जाने दे यार आगे कोई क्यों डर बढ़ेगा? इस पे देख। मेहरबानी, शुक्रिया। ये जहाज गिरा हुआ है, जहाज। क्या हुआ? वो जहाज खराब हुआ हुआ उसका। इधर बोल रहा हॉल है। ये तो पार्क है। इधर बोल रहा हूँ। अरे इधर जाना था। हटो ए, हटो सालो। भाई आगे ये शादी हाल का केस है भाई, फुल टाइम। आहा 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 आहा। आ गई, नजर नहीं आ रही। इधर जाना है क्या बता? वो लड़की भी वहीं जा रही हो हॉल में। वो लड़की
भी हॉल। ओहो चचा, इधर इधर। हाँ जाने दो। अबे देख ले, मैंने क्या बता वेलकम टू कुरंगी। तो वेलकम टू कुरंगी तो दिखा दे दिया। मैं आपको जू दिखाता हूँ, घंटी कराज कुरंगी जू। अबे इधर कौन सा ओला है? अबे तू चल यार, अबे इधर कौन सा ओला है? अबे तू चल यार। ओए, अबे उमेर इधर कहाँ है हॉल? अबे मेरे को पता है, तू चल तो सही। चलो सही है, ये जा रही बारात इसमें। आराम से कर। अरे बात निकल अबे देख ले कहीं और नहीं ले जाइयो। यार, ये हमारे खानदान का इलाका है ये। हाँ बता, तू यही लाडली कुरंगी का मेला। कौन? तू और कौन? मैं कुरंगी में थोड़ी रहता हूँ, मैं तो रहता हूँ सदर में, PHA के बराबर। अबे कहाँ है ये हॉल? चल अभी हो जा। भाई हॉल कहाँ है? बोल ये रे। अंकल है, इससे पूछता हूँ मेरे। बेटा ये हॉल कहाँ है? तो उमेर कहाँ है ये हॉल? चावल 130 रुपए है? अंडे 250 रुपये किलो। इस तरफ यार। अबे खा लिया। अबे ये रहा हेवन, हेवन है? ये रहा हेवन। ये ना मिल गया हेवन। आराम को कॉल करो भाईजान, भाईजान चढ़ा दो पर। आराम को कॉल करो। रुक जा वेट, पाउनिया खड़ी है, रुक जा। अरे हम